मैं MKF टेक्निकल से बोल रहा हूँ। दोस्तों, राजीव शर्मा का आप सभी को नमस्कार। दोस्तों, आप लोग मेरी वीडियो को नहीं देखते हो क्योंकि मेरे वीडियोस पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते हैं। फिर भी आप लोगों के लिए मैंने बहुत सी वीडियो डाली है और आगे भी डालता रहूँगा और अच्छी अच्छी चीज़ें की वीडियो डाला हूँ। और म्यूज़िक रिलेटेड मैंने हर तरह की वीडियो डाली है, 2.1 की या फिर टावर स्पीकर की, होम थिएटर की, या फिर पोर्टेबल एम्पलीफायर घर के लिए, या फिर प्रोफेशनल टाइप। ये एक मैं फ्रेंड के लिए बना रहा हूँ, जो आगे भी मैं आप लोगों से जिक्र किया था कि मैं आप लोगों के लिए साउंड टेस्टिंग और बॉक्स का वीडियो लेके आऊँगा एम्पलीफायर के साथ में। 200 वाट RMS मोनो एम्पलीफायर और 200 + 200 फुल रेंज 12 इंच स्पीकर। और इसमें जो HF लगा है दोस्तों, D26 HF लगा है 30 वाट का। 25 वाट ही होता है बट 30 वाट दुकानदार बोल के देता है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। चलिए आगे हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाते हुए इस एम्पलीफायर को ऑन करते हैं और सुनते हैं कि ये साउंड टेस्टिंग किस तरह से है। दोस्तों, इसके अंदर में आप देख सकते हैं इसका ब्लूटूथ फाइनल अभी भी मैंने नहीं ऐड किया है, फिर भी बट यहाँ पर ऑन है एम्पलीफायर। इसको हम मोबाइल से बजाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं इसको एक NCS प्ले करता हूँ। NCS म्यूजिक को प्ले करता हूँ और NCS प्ले करते समय चलिए मैंने ऑन किया, पहले एडवर्टाइज आ जाता है दोस्तों। तो इस तरह से देख सकते हैं दोस्तों, देख रहे हैं कि जितना तार फैला हुआ है ये सब तार इकट्ठा होके चला आएगा। ये फैला हुआ आपको नहीं दिखेगा और ये देख सकते हैं जब एक दूसरे से लग जाएगा। यहाँ पर इतना फैला हुआ नहीं है, आप देख सकते हैं बिल्कुल एग्जैक्ट है। तो चलिए NCS प्ले करते हैं और हम बढ़ाते हैं। ये मेन वॉल्यूम है। चलिए हम बेस बढ़ाते हैं।